Click the bell icon to get latest videos from Ikeda. Hello friends, myself Professor Uday Hokre. Now I am welcoming you on your own YouTube channel Ikeda. If you are watching this channel for first time, I request you to subscribe to the channel. Also press bell icon for your latest notification. Today we are going to discuss for CA Inter course subject accountancy, topic departmental account. We are currently doing question number 3. Right now it is on your screen. Question is there on your screen right now. Let's read the question. FGH Limited has three departments I, J and K. The following information is provided for the year ended 31st of March 2012. Opening stock is given to you. Opening stock reserve, that is unrealized profit for department J and K. Yaad rakhna, ye stock reserve department J aur K ka hai. So it could be a profit for other department. We will see that this will be credited to general P&L account. Material consumed will be debited to the trading account. Direct labor will be debited. Closing stock will be credited. Sales will be credited. Area occupied is 2500, 1500 and 1000. Number of employees are also given. This information we will use wherever required. Stock of each department is valued at a cost to the department concerned. मतलब हर एक डिपार्टमेंट ने अपना स्टॉक अपने कॉस्ट में लिखा है. स्टॉक ऑफ आई इज ट्रांसफर टू डिपार्टमेंट जे एट कॉस्ट प्लस 20%. तो आई क्या करता है, अपना जो भी प्रोडक्शन है, जो भी आउटपुट है, वो जे को ट्रांसफर करता है एट अ कॉस्ट प्लस 20%. सो वी नीड टू फाइंड आउट ट्रांसफर प्राइस फ्रॉम डिपार्टमेंट आई टू डिपार्टमेंट जे. एंड स्टॉक ऑफ डिपार्टमेंट जे आर ट्रांसफर टू डिपार्टमेंट के at a gross profit of 20% on sale. 20% on sale. Other common expenses are salaries and staff welfare expenses 18,000. This will be allocated on the basis of the number of employees. And rent 6,000. This will be allocated in the ratio of area occupied by the each department. Prepare a departmental trading and profit and loss account for the year ending 31st of March 2012. Ye aapka simple question hai. देखते हैं अब ये कितना सिंपल है. बुक्स ऑफ FGH लिमिटेड. लेट्स नोट डाउन द डिटेल्स ऑफ द क्वेश्चन. दीज ऑल डिटेल्स वी आर राइटिंग. फर्स्टली टू ओपनिंग स्टॉक 5,000, 8,000, 19,000. ओपनिंग रिजर्व फॉर अनरियलाइज्ड प्रॉफिट दैट वी विल रिकॉर्ड इन आवर जनरल P&L अकाउंट. मटेरियल कंज्यूम वी आर गोइंग टू डेबिट इन योर ट्रेडिंग अकाउंट नाउ. टू मटेरियल कंज्यूम्ड 16,000 एंड 20,000. Direct labor 9,000, 10,000. Closing stock 5,000, 20,000 and 5,000. Sales is given only in the last department. Buy sales 80,000. Stock of each department is valued at cost of the department concerned. Fine. मतलब ये जो stock है हर एक department ने अपने अपने cost में लिया है. Next, they are saying cost stock of department I transfer to department J at cost plus 20%. Now we have to find out there is a transfer. So how transfer will be understood or how transfer will be recorded? I told you that you have to pass the entry receiving department trading account debit to issuing department trading account credit. That is buyer debit ho jayega or seller credit ho jayega. So I am writing here to transfer. और यहां पे मैं लिख देता हूं बाय ट्रांसफर. डिपार्टमेंट आई टू डिपार्टमेंट जे. डिपार्टमेंट आई टू डिपार्टमेंट जे. तो कांट आई से डिपार्टमेंट जे इज अ रिसीवर एंड डिपार्टमेंट आई इज अ गिवर. आई विल बी क्रिएटेड, जे विल बी डेबिटेड. दे आर सेइंग स्टॉक ऑफ डिपार्टमेंट आई ट्रांसफर टू डिपार्टमेंट जे एट अ कॉस्ट प्लस 20%. ओके, तो वी हैव टू प्रिपेयर अ वर्किंग नोट. Calculation of
See, question is very clear. Question says that the stock of department I transfer to J at cost plus 20%. Means firstly, I need to find out cost of goods transferred. How I will find out? Look at the department I trading account. Can't I say this is a cost incurred and it is a closing stock? So debit minus credit karke mujhe milega cost of goods transferred. Department I is not doing any kind of sale activity. So jo bhi hai unka transfer hi hua hai. So let us find out opening stock. See, I am writing this all debit here. 16,000 and 9,000. Opening stock 5,000. Material consumed 16,000. And direct labor 9,000. Is this total into 30,000? इसमें से मैं माइनस कर दूंगा क्लोजिंग स्टॉक. क्लोजिंग स्टॉक विथ डिपार्टमेंट आई विल इज 5,000. देयरफॉर कॉस्ट ऑफ goods transferred is 25,000. Now let us come to the question. Question says that stock of department I transfer to department J at cost plus 20%. So cost plus 20%. Add profit at 20% on cost. So 20% of 25,000 will be 5,000. Therefore, what is your transfer price or sale price? Will it be 30,000? So if I see this 5,000, this 5,000 is 1/5 of 25,000, so I can say it is 1/5 on cost. And this same 5,000, can't I say it is 1/6 of sale price? Just for our knowledge, I got the transfer price, that is selling price. So either what would be your entry? Your entry would be department J trading account debit to department I trading account. So will it be 30,000? इसका ही पोस्टिंग हम लोग कर रहे हैं. सो डिपार्टमेंट आई ने जे को ट्रांसफर किया, तो जे इज अ रिसीवर 30,000 एंड आई इज अ गिवर 30,000. फॉर दिस वी हैव डन द वर्किंग नोट. ठीक है, योर वर्किंग नोट नंबर वन. वर्किंग नोट नंबर वन. इन द सेम मैनर दे आर सेइंग डिपार्टमेंट जे, stock of department J transferred to K at a gross profit of 20% on sale. 1/5 of sale आपको दिया है. 20% means what? 1/5 of sale. तो अगर मैं इसको cost में convert करूंगा तो it will be 1/4 of cost. अच्छा, 1/5 of sale का मतलब क्या होता है? Sale अगर 5 होगा तो profit 1, मतलब cost क्या हो जाएगा? 4. जो 1 रुपया सेल का 1/5 है, वही 1 रुपया कॉस्ट का क्या हो जाएगा? 1/4. कीप इन द माइंड. आई विल गो टू द नेक्स्ट वर्किंग नाउ. वर्किंग नोट नंबर टू. ट्रांसफर फ्रॉम डिपार्टमेंट जे टू डिपार्टमेंट के. इन द सेम मैनर आई विल वर्क आउट. नाउ आई विल कंसिडर डिपार्टमेंट जे का कॉस्ट. डिपार्टमेंट जे का ट्रेडिंग अकाउंट हम लोग देखते हैं. दीज आर द कॉस्ट इनकर्ड बाय डिपार्टमेंट जे एंड इट इज अ क्लोजिंग स्टॉक. तो आई विल फाइंड आउट ओपनिंग स्टॉक
8,000 material consume 20,000 direct labor 10,000 transfer from department I is also the input cost of department J. So transfer from I amount was 30,000. So what is total of this? 68,000. From that I will less closing stock. What is closing stock of department J? Department J ka closing stock kitna hai? 20,000. So 20,000 mein yahan se kya karunga? Minus karunga. Therefore, cost of goods transfer, will that be 48,000? To that you will add profit at 20% on sale. 20% yani 1/5 of sale is equivalent to 1/4 of cost. So cost ka 1/4, will that be 12,000? So mera total transfer price or sale price, will that be 60,000? If I see the connection of 12,000 with 48,000, it is 1/4 of cost. और यही 12,000 का कनेक्शन अगर मैं 60,000 के साथ लगाऊंगा तो इट इज 1/5 ऑफ सेल. व्हाट वुड बी द जर्नल एंट्री हियर? डिपार्टमेंट के ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट टू डिपार्टमेंट जे ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट अमाउंट ऑफ ट्रांसफर विल बी 60,000. सिंपल रूल है, डेबिट द रिसीवर क्रेडिट द गिवर. तो ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एकदम कैची लाइन है. 20% ऑन सेल दिया है आपको, जीपी मार्जिन दिया है 20% ऑन सेल, जे ट्रांसफर 20% ऑन सेल, लेकिन मेरे सामने तो कॉस्ट था, तो सेम 20% में अप्लाई नहीं कर सकता है, मुझे इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा इन द परसेंटेज ऑफ कॉस्ट. तो मुझे ये ट्रांसफर एंट्री रिकॉर्ड करना पड़ेगा. तो आई एम कमिंग बैक टू माई ट्रेडिंग अकाउंट. हु इज ट्रांसफरिंग टू होम? जे इज ट्रांसफरिंग टू के. तो आई एम सेइंग जे टू के, जे टू के. वी डिड वर्किंग नोट नंबर 2 फॉर दिस पर्पस, सो आई एम राइटिंग योर वर्किंग नोट नंबर 2. जे इज अ गिवर, जे इज अ गिवर ऑफ रुपीज 60,000 एज वी कैलकुलेटेड एज अ ट्रांसफर प्राइस. एंड कैन आई से के इज अ रिसीवर ऑफ 60,000? कैन यू नोटिस दिस? बराबर है, डिपार्टमेंट के को डेबिट किया और जे को क्रेडिट किया. इन दिस वे आई हैव क्लोज्ड दिस ट्रांसफर एंड दिस वे आई हैव कैलकुलेटेड द ट्रांसफर. होपफुली अप टू दिस पॉइंट देयर इज नो डिफिकल्टी टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन. सो वी आर क्लोजिंग नाउ ट्रेडिंग अकाउंट, डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट. टेक अ टोटल, ये 35,000 है, इसमें से ये 30,000 माइनस हो जाएगा तो इधर का प्रॉफिट आपका बन जाएगा 5,000. टोटल हियर इज 80,000. दिस टोटल इज 40, 60, 68. तो विल दैट बी अ प्रॉफिट ऑफ 12,000? जस्ट टू प्रूव,
आपने ऑलरेडी वर्किंग में डिसाइड किया था डिपार्टमेंट ए का प्रॉफिट 5000 होगा और डिपार्टमेंट बी का प्रॉफिट 12000 होगा, ठीक है। तो ये मेरे वर्किंग नोट में भी क्लियरली मेंशन किया था, डिपार्टमेंट के का प्रॉफिट 85000 क्रेडिट साइड टोटल, 85000 माइनस 79 इफ आई एम नॉट रॉन्ग 6000, दिस इज व्हाट आई कैन सी ग्रॉस प्रॉफिट ऑफ द रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट कैरीड डाउन विच इज बैलेंसिंग फिगर एट द मिनट। तो इसको हम लोग यहाँ पे क्रेडिट में ले लेते हैं, बाई जीपी डिपार्टमेंट आई का 5000, जे की अमाउंट है 12000 और के की अमाउंट है 6000। नाउ देर आर सम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस विच आर गिवन इन द पैराग्राफ। दे आर सेइंग कि सैलरी एंड स्टाफ वेलफेयर वॉज 18000, सो टू सैलरी एंड स्टाफ वेलफेयर जिसका ब्रेकअप पॉसिबल है, तो आई एम राइटिंग हियर टू सैलरी आपको सैलरी दिया हुआ है 18000। अच्छा सैलरी किसके बेसिस पे डिवाइड हो सकता है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज आप चेक कर सकते हो 30, 20 एंड 10, कांड आई से माई रेशियो इज 3:2:1, सो 18000 विल बी डिवाइडेड इन द रेशियो 3:2:1, सो आई कैन से 9000, 6000 एंड 3000। बिसाइड दैट दे गेव यू रेंट 6000, रेंट विल बी अलोकेटेड इन द रेशियो ऑफ एरिया ऑक्यूपाइड बाय द डिपार्टमेंट 25:15:10, मीन्स कैन से 5:3:2, और इधर अपना एम्प्लॉय का रेशियो क्या दिखाया था मैंने 3:2:1, कैन यू चेक आउट, बराबर है 5:3:2, तो 5:3:2 में 6000 डिवाइड कर देते हैं टू रेंट 6000 इज डिवाइडेड फाइव इज टू थ्री इज टू टू में डिवाइड करेंगे तो डिवाइड बाय 10 करोगे तो 600 होगा, जो हो जाएगा 6 5 30 3000, 6 3 18 तो 1800, 6 2 12 यानी 1200। इन दिस वे वी हैव डिवाइडेड अवर रेंट, जो अलोकेबल है वो ट्रेडिंग पीएल अकाउंट में आएगा, जो अलोकेबल नहीं है वो ट्रेडिंग पीएल अकाउंट में नहीं आएगा। So after this we will try to close this and we will get here balancing figure as a net profit. याद रखना ये net profit general PL account में जाएगा, ये कहां पे transfer हो जाएगा, transfer to general PL account. Let's close the account. If I look at department I, डेबिट साइड इज हेवियर 12000 इज द टोटल राइट, क्रेडिट साइड इट इज 5000 राइट, तो आई कैन से देयर इज अ लॉस इन डिपार्टमेंट आई, 12000 का डेबिट का टोटल है, नेट लॉस वुड बी 7000, दिस ऑल्सो विल बी ट्रांसफर टू जनरल पी एंड अकाउंट। Let's close second department. Credit side total is 12000. 12000 minus 7800, 4200. In third department, 6000 was your net profit. GP, 6000 credit side heavier. 6000 minus 4200, 1800. तो दो डिपार्टमेंट में प्रॉफिट हुआ है, पहले डिपार्टमेंट में लॉस हुआ है 7000 का। आई गेस ये ट्रांसफर आपको समझा होगा। अभी इसके आगे आपको क्या बनाने का है, देखो क्वेश्चन में अगर स्टॉक रिजर्व का इन्फॉर्मेशन दिया है तो वी नीड नॉट टू प्रिपेयर ओनली ट्रेडिंग पी एंड अकाउंट, बट वी हैव टू ऑल्सो प्रिपेयर समथिंग कॉल्ड एज अ जनरल पी एंड अकाउंट टू डिस्क्लोज द एस्पेक्ट दिस स्टॉक रिजर्व ऑन प्रॉफिट, इफेक्ट ऑफ दिस स्टॉक रिजर्व ऑन प्रॉफिट। तो हम लोग देखते हैं कैसे बनाने का है वो।
फॉर दैट पर्पज वी आर प्रिपेयरिंग जनरल प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल ट्रांसफर प्रॉफिट्स और लॉसेस फ्रॉम ट्रेडिंग पीएल अकाउंट टू द जनरल पीएल अकाउंट. आपने यहां पे डिसाइड किया था डिपार्टमेंट जे और के में आपको प्रॉफिट था, बराबर है? तो जे एंड के का प्रॉफिट मैं यहां पे लिख देता हूं बाय नेट प्रॉफिट ब्रॉट डाउन 4200 फॉर डिपार्टमेंट जे एंड 1800 फॉर डिपार्टमेंट के. डिपार्टमेंट आई वी वेर एट अ लॉस, नेट लॉस ब्रॉट डाउन डिपार्टमेंट आई एंड योर लॉस वॉज 7000. दिस इज हाउ वी हैव रिकॉर्डेड. They have given you in the question that there is a stock reserve in department J and K. मतलब J और K के opening stock में ये profit element है previous का, तो वो हम लोग यहाँ पे credit करेंगे. ये last year का profit unrealized था जो current year में realize हुआ है, बराबर? It is important to understand that के last year का stock we must have used first, तो ये profit realize हो गया. So I am writing here by stock reserve account. These are the opening stock reserves. Department J and Department K. Unrealized profit was 2000 and 3000 in the opening stock. That must have been realized in the current year. 2000 and 3000. Will it become 5000? Opening stock reserve. Now in closing stock also there must be some profit which is hidden. At least for these two department they are taking from the earlier department at a profit. इसके department में तो कोई stock reserve हो नहीं सकता department I, because वो independent department है, वो कहीं से transfer नहीं रह रहा है. लेकिन J and K are dependent on the earlier department. So you have to be careful. There is a closing stock reserve also because question is very clear that स्टॉक्स ऑफ ई डिपार्टमेंट आर वैल्यू टू द कॉस्ट कंसर्न. अभी यहाँ पे उन्होंने ये नहीं बोला कि मेरे क्लोजिंग स्टॉक में कितना स्टॉक इंक्लूड है. देखो मेरा ये जो भी क्लोजिंग स्टॉक जो उन्होंने दिया है इसके अंदर कितना ट्रांसफर गुड्स है वो नहीं दिया है. तो डज इट मीन के देर अंदर उसके अंदर कोई ट्रांसफर गुड्स नहीं होगा? वी विल वेट एंड सी. नाउ इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड. मैं यहाँ पे एडजस्टमेंट लिख देता हूँ टू स्टॉक रिजर्व अकाउंट. ये स्टॉक रिजर्व हम लोग क्लोजिंग की बात कर रहे हैं. वी हैव टू कैलकुलेट फॉर डिपार्टमेंट जे एज वेल एज डिपार्टमेंट के. डिपार्टमेंट जे के लिए हम लोग बनाएंगे वर्किंग नोट नंबर 3 एंड डिपार्टमेंट के लिए हम लोग बनाएंगे वर्किंग नोट नंबर 4. How I will work out, please pay attention. It's very interesting working note. And most of the students fail miserably when you calculate this. तो उस time पे आपको बहुत difficulty उठानी पड़ती है. तो I just believe ये working note देखने के बाद आपको difficulty नहीं रहेगी. Pay attention. Now importantly, question में कहीं पे भी नहीं दिया है कि closing stock में कितना transferred goods included है. ये क्लोजिंग स्टॉक जो है जे और के का, इसके अंदर कितना गुड ट्रांसफर है वो पता नहीं है. लेकिन अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट देखेंगे तो आपने जितना भी कॉस्ट इनकर किया उसमें से कुछ स्टॉक तो प्रीवियस डिपार्टमेंट का था. अगर मैं डिपार्टमेंट के की बात करूंगा तो के ने पूरा पूरा जे से लिया था, बराबर है? और जे ने कुछ अमाउंट किसके पास से लिया था? के आई के पास से लिया था. इंपॉर्टेंट अजम्पशन टू बी डन, आपका ये जो क्लोजिंग स्टॉक है वो करंट कॉस्ट में से ही बचा हुआ है. तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा डिपेंडेंसी रेशियो.
डिपेंडेंसी रेशियो, दैट मीन डिपार्टमेंट जे डिपार्टमेंट आई के ऊपर कितना डिपेंडेंट है, मतलब ये जो कॉस्ट है मेरा करंट कॉस्ट, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओपनिंग स्टॉक, अज्यूमिंग दैट कि मेरा क्लोजिंग स्टॉक जो है वो करंट कॉस्ट में से ही है, तो ये मेरा टोटल जो करंट कॉस्ट इनकर हुआ है इसमें से आय का प्रोपोर्शन कितना है। तो सबसे पहले यहां पे मुझे वर्कआउट करना पड़ेगा परसेंटेज ऑफ डिपेंडेंसी ऑफ डिपार्टमेंट जे ऑन डिपार्टमेंट आय। तो डिपेंडेंसी रेशियो ऑफ डिपार्टमेंट जे ऑन डिपार्टमेंट आय ये हम लोग वर्कआउट कर रहे हैं, एंड ऑफकोर्स अकॉर्डिंगली स्टॉक रिजर्व डिपार्टमेंट जे। वर्किंग नोट नंबर 3 एज आई सेड, इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड, अगर डिपार्टमेंट जे का स्टॉक रिजर्व है इसका मतलब ये किसका प्रॉफिट अनरियलाइज्ड है, अनरियलाइज प्रॉफिट ऑफ डिपार्टमेंट आय। तो जे का जो स्टॉक है, स्टॉक रिजर्व है, वही इट इज इक्वल टू अनरियलाइज प्रॉफिट ऑफ डिपार्टमेंट आय, याद रखना। एक डिपार्टमेंट का स्टॉक रिजर्व है तो अर्लियर डिपार्टमेंट का वो क्या हो जाएगा, अनरियलाइज प्रॉफिट। तो आराम से बैठो और देखो कैसे वर्कआउट हो सकता है ये। नंबर वन, तो पहली बात तो क्वेश्चन इज अनक्लियर कि मेरे क्लोजिंग स्टॉक में कितना स्टॉक डिपार्टमेंट जे के पास से आया है, बिकॉज ये पूरा का पूरा तो 20,000 का नहीं है, जे आई के पास से नहीं आया होगा, बिकॉज जे का अपना भी तो कुछ कॉस्ट था। तो इसके अंदर मुझे पहले वर्कआउट करना पड़ेगा कितना प्रोपोर्शन ट्रांसफर्ड गुड से जो अनसोल्ड है, उसके लिए मुझे पहले वर्कआउट करना पड़ेगा डिपेंडेंसी ऑफ डिपार्टमेंट जे ऑन डिपार्टमेंट आई। तो इधर मेरा नंबर वन डिपेंडेंसी ऑफ डिपार्टमेंट जे ऑन आई, इट इज ऑलवेज बेस्ड ऑन करंट इनपुट, यू कैन कैलकुलेट इन परसेंटेज और यू कैन कैलकुलेट एज अ प्योर नंबर, चले फ्रैक्शन चलेगा। That is, यहां पे देखो डिपार्टमेंट जे ने टोटल करंट कॉस्ट इनकर किया 60,000, जिसमें से 30,000 ट्रांसफर्ड गुड्स है। सो आई कैन से ट्रांसफर फ्रॉम आई अपॉन टोटल करंट कॉस्ट मल्टीप्लाई बाय 100। अच्छा, ट्रांसफर फ्रॉम डिपार्टमेंट आई वॉज 30,000 एंड टोटल करंट कॉस्ट ऑफ डिपार्टमेंट जे वॉज ऑफ डिपार्टमेंट जे वॉज 60,000। तो मल्टीप्लाई बाय 100 अगर आप करोगे तो डिपार्टमेंट जे डिपेंड्स 50% ऑन डिपार्टमेंट आई। पहली बात तो ये दिमाग में बिठाना जरूरी है, एक बार रिपीट करता हूं, डिपार्टमेंट जे का टोटल करंट कॉस्ट बिसाइड द ओपनिंग स्टॉक, ये टोटल करंट कॉस्ट 60,000 का है, जिसमें से आई के पास से कितना लिया है 30,000। तो गोज विदाउट सेइंग डिपार्टमेंट जे इज डिपेंडेंट ऑन डिपार्टमेंट आई टू द एक्सटेंट ऑफ 50%, ये निकालना जरूरी है। मतलब यही प्रोपोर्शन में क्लोजिंग स्टॉक को भी अप्लाई कर सकता है, आर यू अंडरस्टैंडिंग? ठीक है, तो सेम प्रोपोर्शन में क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर अप्लाई कर सकता है, किसके क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर, जे। तो मैं ऐसे ही बोल सकता हूं कि 20,000 में से 50% डिपार्टमेंट आई के पास से आया हुआ है। तो बेस्ड ऑन दिस लॉजिक नंबर 2, ये अपना वर्किंग नोट नंबर 3 है, बिफोर यू मेक एनी मिस्टेक मैं यहां पे लिख लेता हूं। ठीक है, नंबर 2 अनसोल्ड ट्रांसफर स्टॉक विथ डिपार्टमेंट जे फ्रॉम डिपार्टमेंट आई, इट इज बेस्ड ऑन द डिपेंडेंसी रेशियो। अनसोल्ड ट्रांसफर स्टॉक विथ डिपार्टमेंट जे फ्रॉम डिपार्टमेंट आई, आराम से सोचो, अभी टोटल आपका जो स्टॉक है वो टोटल क्लोजिंग स्टॉक ऑफ डिपार्टमेंट जे मल्टीप्लाई बाय 50% विच इज अवर डिपेंडेंसी रेशियो। सो कांट आई से 20,000 इंटू 50%
दैट वुड बी 10,000। मतलब आपके 20,000 में से 10,000, 20,000 में से 10,000 जो है वो डिपार्टमेंट आई के पास से आया हुआ है। तो ऑब्वियसली आई ने प्रॉफिट चार्ज किया होगा, किसने प्रॉफिट चार्ज किया होगा, आई ने। तो मुझे प्रॉफिट रेशियो किसका निकालना पड़ेगा, सेंडर का, यानी आई डिपार्टमेंट का मुझे प्रॉफिट रेशियो निकालना पड़ेगा। नंबर 3, जीपी रेशियो ऑफ डिपार्टमेंट आई। आपने थोड़ी देर पहले वर्किंग नोट किया था फॉर ट्रांसफर, ये देखो ये वर्किंग नोट आपने किया था, पहला वर्किंग नोट आपने किया था जिसके अंदर डिपार्टमेंट आई ने जे को जब ट्रांसफर किया है तो प्रॉफिट इज 1/6 ऑन सेल प्राइस। याद रखना आई के लिए सेल प्राइस है लेकिन जे के लिए कॉस्ट प्राइस है। हम लोग किसका प्रॉफिट निकाल रहे, आई का प्रॉफिट निकाल रहे जो उसने रियलाइज नहीं किया। तो आई के पॉइंट ऑफ व्यू से वही अमाउंट जो आप कॉस्ट बोल रहे हो उसके लिए सेलिंग प्राइस बन जाता है। तो व्हाट इज प्रॉफिट मार्जिन ऑफ डिपार्टमेंट आई, 1/6 ऑफ सेल, इट इज इक्वल टू 1/6 ऑन सेल। नंबर 4, स्टॉक रिजर्व ऑफ डिपार्टमेंट जे विच इज इक्वल टू अनरियलाइज प्रॉफिट ऑफ डिपार्टमेंट। तो मुझे देखना है कि मेरे ये जो स्टॉक जो 10,000 का आई ने ट्रांसफर किया लेकिन जे ने सेल नहीं किया, तो आई कैन से अनसोल्ड ट्रांसफर स्टॉक with department J multiply by GP percentage of department I। आराम से समझो, J का unsold stock है जो transfer करके आया हुआ है लेकिन ये किसका profit margin है, I का। तो I am just writing here unsold transfer stock 10,000, प्रॉफिट इज 1/6 ऑन सेल, तो 10,000 का 1/6 अगर आप निकालोगे तो इट इज 1,667। तो व्हाट वी लर्न, बिकॉज आपको डिपेंडेंसी रेशियो नहीं दिया है, हम लोग को फाइंड आउट करना पड़ेगा कि डिपार्टमेंट जे आई के ऊपर कितना डिपेंड करता है। तो हम लोगों ने निकाल लिया 50% डिपेंड करता है। फिर अनसोल्ड ट्रांसफर स्टॉक विद डिपार्टमेंट जे में कैसे निकालेगा, मेरा जो भी क्लोजिंग स्टॉक है डिपार्टमेंट जे का उसका प्रोपोर्शनेट स्टॉक जो डिपार्टमेंट आई के पास से आया हुआ है, दैट वुड बी द थिंग 50%, दैट इज 10,000। फिर डिपार्टमेंट आई का जीपी रेशो आपको दिया है 1/5 ऑन कॉस्ट, तो 1/5 ऑन कॉस्ट यानी 20% ऑन कॉस्ट है, तो ये 1/6 ऑफ क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस। देखो यहाँ पे दिया था आपको कॉस्ट प्लस 20%, तो 1/5 ऑफ कॉस्ट इज इक्वल टू 1/6 ऑफ सेल प्राइस, तो ये 10,000 आ गया। एनी डाउट हियर, आई होप देयर शुड नॉट बी एनी डाउट। तो योर कैलकुलेशन विल बी हियर 1,667। ये मेरा पहला वर्किंग हो गया। अभी भी डिपार्टमेंट के का स्टॉक रिजर्व निकालना है, लेट अस गो अहेड विद दैट। वर्किंग नोट नंबर 4, कैलकुलेशन ऑफ स्टॉक रिजर्व ऑफ डिपार्टमेंट के। जब मैं बोलता हूं के डिपार्टमेंट का स्टॉक रिजर्व है तो इट मस्ट बी अनरियलाइज प्रॉफिट ऑफ डिपार्टमेंट जे which is equal to unrealized profit of department। अभी देखते हैं। पहली बात, जब मैं ट्रेडिंग अकाउंट देखता हूं तो डिपार्टमेंट के जो है इसके पास खुद का कोई प्रोडक्शन नहीं है, ये पूरा गुड्स वो किसके पास से ले रहा है, जे के पास से ले रहा है। तो ये जो 5,000 है वो डेफिनेटली पूरा का पूरा जे के पास से ही आया हुआ गुड्स बाकी है उसके पास।
उसका खुद का कोई प्रोडक्शन है ही नहीं, तो फिर भी मैं यहाँ पे मेरा वही स्ट्रेट फॉलो करूंगा। पहली बात तो क्या मुझे यहाँ पे डिपेंडेंसी रेशियो निकालना है क्या? नहीं है, फिर भी मैं लिख देता हूं डिपेंडेंसी ऑफ डिपार्टमेंट की ऑन डिपार्टमेंट जे इज इक्वल टू 100%। नंबर टू, देयरफॉर अनसोल्ड ट्रांसफर स्टॉक विथ डिपार्टमेंट के फ्रॉम डिपार्टमेंट जे विल बी द एंटायर स्टॉक दैट विल बी रुपीज 5,000, बिकॉज इनका पूरा पूरा क्लोजिंग स्टॉक जो है वो किधर से आया था सर जी? जे के पास से ही आया था। आगे फिर मुझे देखना पड़ेगा किसका प्रॉफिट अनरियलाइज्ड है। प्रॉफिट अनरियलाइज्ड है जे का, तो मुझे देखना पड़ेगा जे का प्रॉफिट मार्जिन ऑन डिपार्टमेंट के। तो जीपी रेशो ऑफ डिपार्टमेंट जे ऑन ट्रांसफर टू के विच इज इक्वल टू, हम लोगों ने पहले एक वर्किंग नोट किया था, जब जे ट्रांसफर करता है के को तो आपका प्रॉफिट मार्जिन 1/5 ऑफ सेल होता है, 1/4 ऑफ कॉस्ट था। अरे ये देखो ना, क्वेश्चन में दिया था आपको व्हेन डिपार्टमेंट जे ट्रांसफर टू के बराबर है प्रॉफिट इज 20% ऑन सेल, यानी 1/5 ऑफ सेल है और वही 1/4 ऑफ कॉस्ट था, ठीक है। तो 1/5 ऑफ सेल, तो 1/5 ऑफ आई कैन से 5,000 विल दैट बी 1,000। तो पहली बात तो ये प्रॉफिट जो है, ये प्रॉफिट ये डिपार्टमेंट जे ने ट्रांसफर जे ने चार्ज किया था, जो के पास स्टॉक पड़ा हुआ है उसके अंदर जे का प्रॉफिट मार्जिन है। पहली बात तो ये बात आपके दिमाग में घुस गई है तो ही मैं आगे जा सकता हूं। अभी कहानी में ट्विस्ट, कहानी में ट्विस्ट क्या है जरा ध्यान दो। जब मैं बोलता हूं के डिपार्टमेंट पूरी तरह से डिपार्टमेंट जे के ऊपर डिपेंड है, क्या जे अपना गुड्स पूरा का पूरा खुद बना रहा है? जे भी तो 50% डिपेंड करता है आय के ऊपर, तो कहना है इसके अंदर आय का भी प्रॉफिट मार्जिन इनडायरेक्टली इंक्लूडेड है जो उसने जे के लिए चार्ज किया था। आई होप यू आर गेटिंग माई पॉइंट। जब मैं बोलता हूं के पूरी तरह से जे के ऊपर डिपेंड होता है तो फाइन है, जे तो जे का प्रॉफिट तो है ही, लेकिन क्या जे ने पूरा का पूरा गुड्स खुद के प्रोडक्शन में से किया है? नहीं, उसने भी कहीं से तो लिया है, उसने आय के पास से लिया था। तो वी हैव टू थिंक केयरफुली। तो मैं यहां पे जानबूझ के ये वर्डिंग्स लिख ही देता हूं फॉर योर नॉलेज। इंपॉर्टेंट नोट मैं यहां पे लिख देता हूं, नोट डिपार्टमेंट के डिपेंड्स 100% ऑन डिपार्टमेंट जे एंड इन टर्न डिपार्टमेंट जे डिपेंड्स 50% ऑन डिपार्टमेंट आई, हेंस देयर इज अनरियलाइज प्रॉफिट ऑफ डिपार्टमेंट आई चार्ज टू डिपार्टमेंट जी। तो मुझे थोड़ा आगे जाना पड़ेगा। अभी अभी आगे कैसे जाना पड़ेगा ध्यान दो। अभी ये अगर प्रॉफिट 1,000 चार्ज किया डिपार्टमेंट जे ने, तो डिपार्टमेंट जे के लिए इसका कॉस्ट क्या होगा? तो आई कैन से कॉस्ट कॉस्ट टू डिपार्टमेंट जे विल बी 5,000 का अनसोल्ड स्टॉक था माइनस 1,000 का क्या था आपका प्रॉफिट। तो कांट आई से कॉस्ट टू डिपार्टमेंट जे इज 4,000। यही गुड्स का कॉस्ट डिपार्टमेंट जे को कितना था? 4,000। दूसरी बात,
डिपेंडेंसी ऑफ डिपार्टमेंट जे ऑन डिपार्टमेंट आई इज इक्वल टू 50% एज वी नो। मतलब ये पूरा पूरा गुड्स तो जे खुद नहीं बना रहा है, 50% वो किधर से लेके आता है, आई के पास से। नंबर सिक्स, अनसोल्ड ट्रांसफर स्टॉक इन रुपीज 4000 विल बी 4000 का हाफ और 50% That would be 2000. Number 7. GP ratio of department I to department J is equal to, already हम लोगों ने कहीं पे देखा था, आई जब जे को ट्रांसफर करता है तो उसका प्रॉफिट है 1/6 ऑफ सेल प्राइस इज इक्वल टू 1/6 ऑन सेल। तो नंबर 8, स्टॉक रिजर्व ऑफ डिपार्टमेंट के which is now unrealized profit of department I is equal to आपका ये जो भी 2000 है जिसके ऊपर I का मार्जिन कितना था 1/6, so 2000 का 1/6 निकालो स्टूडेंट्स, इट इज 333, लेट्स कॉल इट एज I। तो यहां पे दो अनरियलाइज प्रॉफिट है, एक तो डिपार्टमेंट जे का तो सामने से दिखाई दे रहा है लेकिन इनडायरेक्टली डिपार्टमेंट आई का भी प्रॉफिट अनरियलाइज हुआ है। तो आई कैन से टोटल स्टॉक रिजर्व ऑफ डिपार्टमेंट के इज इक्वल टू अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ऑफ जे प्लस अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ऑफ डिपार्टमेंट आई। तो जे कितना था आपका 1000 और आपने आई कितना निकाला 333, तो विल इट बी 1333, ये हो गया आपका स्टॉक रिजर्व ऑफ डिपार्टमेंट के। तो ये आपको यहां पे लिखना है आपके जनरल पीएनएल अकाउंट में 1333 एज पर वर्किंग नोट नंबर 4। तो कांट आई से माय अनरियलाइज्ड प्रॉफिट इज टोटल 3000, ठीक है, तो टोटल ऑन क्रेडिट साइड इज 11000, टोटल ऑन डेबिट साइड इज 10000, सो आई कैन से मेरा फाइनल नेट प्रॉफिट जो कैपिटल में ऐड होगा, जो इनफैक्ट मेरा प्रॉफिट है, ये मैं ट्रांसफर कर दूंगा ट्रांसफर टू कैपिटल और बैलेंस शीट बोलो चलेगा। आई होप दिस इजी क्वेश्चन यू माइट हैव अंडरस्टूड, डेफिनेटली यू हैव अंडरस्टूड। फिर भी अगर आपको एक अटेम्प्ट में समझ में नहीं आता है तो आई सजेस्ट यू कि आप मेरा वीडियो एक दो बार और देखो तो आपको ये ठीक से समझेगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो प्लीज पुट योर कमेंट सो दैट वी विल ट्राई टू सॉर्ट इट आउट एट अर्लीएस्ट। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, गॉड ब्लेस यू।